आओ, ये देखो टकला। टकला तो गाय को घास खिला रहा है। वाओ, गाय घास दूध देती है, गाय घास खा करके दूध देती है। वाओ, टकला तो गाय को घास खिला रहा है, पेड़ खिला रहा है। ओ टकले, अपनी गाय को बचा के रहना। ओ नो नो नो, ये देखो लॉयन आ गया। ओ टकले, लॉयन आ गया, लॉयन। ये देखो लॉयन आ गया, ये तेरी गाय को खाने वाला है। ओ जंप कर रहा है। ओ देखो, ये देखो। ओ ये देखो लॉयन आ गया। चलो चलो, इसको गाय को बचाना पड़ेगा। ये देखो स्पाइडर आ गया लॉयन को काटने के लिए। ओ लायन को भूनने के लिए आ गया। ये देखो, ओ वाह, ये देखो लॉयन, लॉयन को भूनने के लिए आ गया स्पाइडरमैन। ओ ये देखो, स्पाइडर ने लॉयन को मार गिराया। वाह, चलो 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 चलो, इधर देखते हैं क्या है, कितने सारे एनिमल्स हैं। ये देखो खरगोश। वाह, मेरे पास तो दो दो खरगोश है बच्चों। वाह, ये देखो कौन सा खरगोश आपको पसंद आया। ये वाला खरगोश पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और ये वाला पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना। देखते हैं आपको कौन सा खरगोश पसंद आया है। वाह, ये देखो ये वाला खरगोश कैसे चलता है, हम आपको चला के दिखाने वाले हैं। ये देखो। ओ ये ऐसे चलता है, और इसके पेट की हवा भी निकल गई। और ये वाला कैसे चलता है, ये देखना अभी। चलो इसको भी चला के देख लेते हैं, ये कैसे चलता है। ओह वाह, ये देखो ये कैसे चलता है। वाह, चलो इसको यहाँ पे डालते हैं, देखते हैं कैसे चलता है। वाह, ओ भाई ये तो फंस गया भाई। ओ ओ नो नो नो, फंस गया भाई। भाई फंस गया है। वाह, ये देखो। वाह, बहुत मजा आ गया भाई। वाह।